4 कितना हो रहा है 4:32, तो अभी तक आया नहीं। तो हम लोग बस्ती के मेन गेट पे हम लोग वेट कर रहे हैं, दूर से राह ताक रहे हैं हम लोग फ्रिज का। हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल वंस अगेन। बहुत दिन हो गया आप लोग से मिले हुए एंड वी नो इस बार थोड़ा वीडियो हम लोग का लेट जा रहा है। एज यू नो गुवाहाटी में बहुत गर्मी है राइट नाउ। यू विल नॉट बिलीव बट एवरीवन इज़ गोइंग आफ्टर बाइंग एसी राइट नाउ बिकॉज धूप के हमारे स्किन का रैशेस हो चुका है एंड हम लोग बाहर नहीं जा पा रहे हैं इसकी वजह से। अभी हम लोग बस इवनिंग को निकलते हैं थोड़ा बहुत एंड इस बार तो पता नहीं क्या हो गया वेदर को। बारिश होने के टाइम में बारिश बारिश बारिश, वही ठंडी के टाइम में पर ठंडा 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 था और अभी पूरा धूप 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 चल रहा है। अभी भी यू कैन सी सन इज फॉलिंग ऑन माई फेस राइट नाउ। धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला न पड़ जाए। तो सो एज यू नो समर वेकेशन स्टार्ट हो चुका है। ऑलरेडी 5 days हैव बीन पास फॉर समर वेकेशन। आज 6 जुलाई है एंड हम लोग ने अभी तक वीडियोस डाला नहीं है एंड आई एम गेटिंग पीपल इन द वे। लाइक 1-2 मैं छोटे मोटे सब्सक्राइबर्स से मिल चुकी हूँ, बच्चों से, एंड दे वर आस्किंग मी कि क्या हुआ, वीडियो कब आएगा। तो डोंट वरी, वीडियो विल बी कमिंग सून। हम लोग अभी आज से ही स्टार्टिंग से आज की शुरुआत से हम लोग वीडियोस डालने वाले हैं कंटिन्यूसली। सो देखते रहिएगा और वीडियोस आएंगे अभी। एंड अभी धूप हो जो भी हो हम लोग बाहर जाएंगे वीडियोस के लिए, आप लोग के लिए। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो अभी हम जा रहे हैं मेरे मम्मी के घर पे। कुछ दिन पहले सडनली हम लोग का फ्रिज ख़राब हो गया था घर का एंड सडनली हम लोग का प्लान हुआ कि ऑब्वियसली सडनली ख़राब हुआ तो सडनली खरीदने का भी प्लान हुआ। तो हम लोग बाहर में ही थे उस दिन, तो बाहर में रहते रहते एंड वी डिसाइडेड कि वी विल बाय दैट टुडे। तो हम लोग गए थे कल रिलायंस डिजिटल सेंट्रल मॉल में एंड वहाँ पे हमने फ्रिज लिया। एंड सिंस हम लोग बाहर में ही थे तो कुछ रिकॉर्ड नहीं कर पाए बिकॉज कैमरा साथ में नहीं था। बट दैट इज़ वाई टुडे आई एम गोइंग टू शो यू ऑल जो डिलीवरी है, क्योंकि डिलीवरी आज है तो हम अभी घर में जा रहे हैं एंड वहाँ पे डिलीवरी होगा। तो आज आप लोग को हम लोग तो आज दिखाएंगे डिलीवरी का प्रोसेस। ओके, तो लेट्स गो विथ अस। तो अभी हम निकल रहे हैं स्कूटी में। तो ऐसे यू नो बाप रे बाप, देखो तो धूप इतना है आज भी। हम लोग अभी पीछे के रास्ते से जा रहे हैं एंड हाँ, मणिपुरी बस्ती का 2 एंट्रेंस है, एक सामने से और एक पीछे की तरफ से। हम लोग अभी पीछे की तरफ से जा रहे हैं एंड ये रास्ता में मैं बहुत खेला करती थी यहाँ पे पहले। इट वॉज नॉट पक्का लाइक दिस। यहाँ पे जो इतने सारे घरे हैं, पहले तो इतना हुआ नहीं करता था बट कंस्ट्रक्शन। ये वी आर गोइंग राइट नाउ। आज सुबह को थोड़ा सा बारिश हुआ। मम्मी को भी फ़ोन आया था जस्ट एंड अभी हम लोग पहुँचे राजबाड़ी फील्ड में। तो ये है राजबाड़ी फील्ड। यहाँ पे सारा फंक्शन यहाँ पे होता है, थाबल चौंबा से लेके पीहू से लेके स्पोर्ट्स से लेके। एंड हियर वी हैव रीच्ड। सो हम लोग पहुँच चुके हैं। अभी हम लोग सीढ़ी के ऊपर जा रहे हैं। इट्स वेरी डार्क इन हियर। आप लोग ज़रूर कमेंट में शेयर करना कल रात कैसे सोए सब लोग, बिकॉज कल रात तो इट वॉज सो हॉट, एकदम भी नहीं सो पाए हम लोग। राइट, बाप रे बाप, एकदम हालत खराब हो गया कल तो। सो डू शेयर योर स्लीपिंग जर्नी। बिना चूल्हा का खाना पकाया था हैं हाथ से टीना में रखे बाप रे, क्या बोले। कि हम लोग पहुंच चुके हैं। सो वी विल अपडेट यू ऑल अबाउट द डिलीवरी। A few moments later. फ्रिज का वेट करते हुए अभी जस्ट डिलीवरी बॉय का कॉल आया था कि फ्रिज आ रहा है, यहाँ से पास में है, यहाँ से कम 500 मीटर दूरी पर। तो हम लोग मेन गेट पे, बस्ती के मेन गेट पे हम लोग वेट कर रहे हैं।
दूर से राह ताक रहे हैं हम लोग फ्रिज का। पहुंच गया हम लोग का रेफ्रिजरेटर, जिसका सुबह से वेट चल रहा था। खेत है। स्मार्ट टिल तो होगा, इसे करके ले जाना पड़ेगा। No, no, so other idea, other see adjust करे। यो एक भैया एक साइड हलाइए। हाँ पीछे जुड़ रही है। जब पीछे दो। आगे चलिए आगे रास्ता दिखाइए। आइए। सब लोग गाड़ी से निकलो कल। चंगा चंगा नहीं। मुझे पकड़िएगा। हाँ फ्रिजेस अराइव। मैं नीचे जा रही हूँ, अभी मैं नीचे जा रही हूँ फ्रिज को रिसीव करने के लिए। अंधेरा है ना मम्मी से हमने। हाँ कहीं एंगल में रहो नो नको नको कमाने मिला रही भाई एंगल से ना तो को पूछ नहीं किसी ने। बाप रे, हमारा सीढ़ी थोड़ा छोटा है इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। निकालना पड़ेगा इसको निकाल लेते हैं तो लग जाएगा ऊपर। हाँ Así que coba fish udah dikawin kan. ओके फ्रिज आ रहा है अंदर में फाइनली। लाइट क्यों ऑफ किया? क्या सिग्नेचर? 7746 हम भी जा रहे हैं। थैंक यू भैया। तो फाइनली रेफ्रिजरेटर घर के अंदर आ चुका है। ये अभी इस कार्टून से बाहर निकला नहीं। इनका डेमो रिलायंस, क्योंकि रिलायंस डिजिटल लिया है तो रिलायंस का उन लोग का बंदा आएगा कोई जो हम लोग को डेमो दिखाएगा, तो उससे पहले इसको हम लोग नहीं निकालने वाले। ये Yes, it's completely still और हम लोग तभी खोलेंगे जब हम लोग खुद का आग लगी खोलेंगे। तो ये फ्रंट है। तो अभी फाइनली सुबह से वेट कर रहे थे एंड अभी फाइनली पहुंचा। थोड़ा सा प्रॉब्लम है रिलायंस का, बिकॉज कुछ अपडेट नहीं था कि कितना बजे आएगा। बस सुबह को भी कोई मैसेज आया नहीं था। वी हैड टू कॉल द कस्टमर केयर टू आस्क कि कब तक सामान आएगा। तो बोले कि रात का 10 बजे तक आएगा। तो कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं दिया हम लोग को, जिसकी वजह से वी हैड टू वेट फ्रॉम मॉर्निंग टिल नाउ। बट फाइनली जो भी हो आ गया वापस, आ गया फ्रिज। अभी हम लोग वेट कर रहे हैं फॉर द डेमो पर्सन। डेमो होते ही वी विल अनबॉक्स इट एंड देन शो इट टू यू ऑल। एंड अभी फाइनली ठंडा पानी पीने को मिलेगा घर में आज, क्योंकि कल से वी आर बाइंग ठंडा पानी का बॉटल्स।
फाइनली हम लोग का फ्रिज होने वाला है ओपन, नया रेफ्रिजरेटर। नया फ्रिज का फर्स्ट लुक हम लोग का। Yes, this is the inside of the fridge. और अभी लाइट भी चला गया। And अभी इन्वर्टर में चल रहा है सब। हाँ, कन्वर्टेबल वाला हमको जरूरत नहीं है ना। कन्वर्टेबल की तरीका नहीं, मतलब व्हेन वी डोंट कन्वर्टेबल क्या होता है कि जब हम लोग को फ्रीजर का ज़रूरत नहीं पड़ता है तो हम लोग फ्रीजर का तो सेक्शन है उसको एज अ रेफ्रिजरेटर यूज़ कर सकते हैं। अच्छा। पर हम लोग को तो फ्रीजर का ही ज़रूरत है हमेशा, तो वाई विल वी नीड अ कन्वर्टेबल, राइट? और यहाँ पे भी एक सेक्शन है ना फ्रीजर जैसा, फ्रेश रूम, बिग बॉक्स। ट्रे तो ये है मूवेबल आइस बॉक्स। यही है इस फ्रिज का एडवांटेज, दैट यू कैन रिमूव द आइस बॉक्स इफ यू वांट। इसलिए हमने फ्रिज लिया है ना। ट्रे यहाँ से निकलते हैं, लाइन नहीं है ना, लाइन अब नहीं। जब लाइन आएगा ना तब हाँ। सामने पर देना है। हाँ। 2 घंटा सामने दीजिएगा, 2 घंटा के बाद आपको कुछ सामान मिलेगा। ओके। हाँ ये यहाँ पे रखिए। हाँ, तो 2 आवर। क्या है इसमें आइस जो है ना इसे पुश करके रखना है। हाँ। पुश करने से वो नीचे गिरेगा, फिर ये निकल गया, उसको यूज कर सकते हैं। तो बाद में फिर इसको अगर नहीं निकलते हैं वो भी निकल सकते हैं। डीपी कैपिटल ना, कैपिटल होले होल, डी स्मॉल होले होल, डी स्टोरी, स्पेस, स्टोरी, STORY। हाँ, इटो चैनल टू इटो यार सब्सक्राइब करके पाइबो कोई नहीं এইটো দিলে এইটোতে কৰি हाँ सब्सक्राइब तो যিকোনো কৈ দিলে হ'ব ন। নহ'লে আপুনি গম নাপাব ন তেতিয়া। অঁ কৰিয়ে দিম। অঁ, তেতিয়া আপুনি ভিডিঅ'টো আহিলে গম পাই যাব। নটিফিকেশ্যনটো দি দিলে আপোনাৰ তাত নটিফিকেশ্যন আহি যাব। এইটো ছাইডৰ বেল বাটনটো, এইটো যেতিয়া ভিডিঅ' আহিলে আপোনাৰ নটিফিকেশ্যন আহি যাব। মই গম পাই যাম। অঁ, ओके ঠিক আছে। थैंक यू। बारे बारे কৰিব নালাগে, নাই বাৰু। সাবস্ক্ৰাইব বাৰে বাৰে কৰিব নালাগে। নাই আজি কৰিলোঁ, আকৌ 3 দিন 4 দিন মই কৰিলোঁ। নাই নাই, ছাবস্ক্ৰাইব খালি এবাৰে কৰিব লাগে। এবাৰে। অঁ, একেবাৰে। আচ্ছা এবাৰে কৰিব লাগে। লাইক বাটনটো খালি বাৰে বাৰে চাপোজ যদি টিপিব। আপুনি কোনোবা এটা নতুন ভিডিঅ' খুলিছে তেতিয়া ভিডিঅ'ত লাইক দিলে হ'ল, আচ্ছা কিন্তু ছাবস্ক্ৰাইবটো খালি এবাৰে হয়। এবাৰে। আৰু আপুনি যদি আৰু এবাৰ টিপি দিয়ে সেইটো আনছাবস্ক্ৰাইব হৈ যাব। আচ্ছা মানে কেনচেল হৈ গ'ল। অঁ, হ্যাঁ কেনসেল হৈ যাব। ঠিক আছে ঠিক আছে, থেংক ইউ। থ্যাংক ইউ দাদা। এইটো যদি লগাই মোক জনাই দিব। অঁ, হ্যাঁ ঠিক আছে। হ্যাঁ So this is the look of our fridge. Ta-da, ta-da, ta-da. So कैसे लग रहा है हमारा नया फ्रिज? अभी फ्रिज को 2 घंटा के लिए कॉन्टिन्यूस चलाना है एंड 2 घंटे के बाद फिर इसमें सामान लगा सकते हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं बाहर में फॉर सम मिनी शॉपिंग एंड ऑन द वे हम लोग फ्रिज का स्टैंड भी शायद लेके आ जाए। इसका अंदर से दिखाओ ना। ओके, ओ फ्रिज के अंदर भी थोड़ा देख लेते हैं। ये है फ्रिज का, ये है फ्रिज की बाहरी सुंदरता। तो अभी फ्रिज के इंस्टॉलेशन के बाद हम लोग जा रहे हैं विशाल मेगा मार्ट, थोड़ा छोटा मोटा सस्ता सामान खरीदने के लिए। मे बी घर का हाउस और कुछ भी मिल जाए, जो भी मिल जाए हम लोग थोड़ा सा देखते जा रहे हैं। एंड अभी हाँ
हाँ, और हम लोग फ्रिज का स्टैंड भी चेक करेंगे ऑन द वे, बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिम फ्रिज का स्टैंड होता 2200, बट वी आर ट्राइंग टू कट द कॉस्ट इसमें थोड़ा सा, क्योंकि फ्रिज में हम लोग ज़्यादा चला गया। तो देखेंगे मार्केट में हम लोग को और कितना बेटर प्राइस में मिल सकता है सिमिलर क्वालिटी में। सो ओके, सी यू देयर। तो वी वर सजेस्टेड कि सैमसंग का ही लेने के लिए, बट वी थॉट कि वी विल चेक इन द मार्केट वंस। एंड हम लोग ने अभी मार्केट में यहाँ पे गॉडरेज का मिला हम लोग को। सो इट इज़ मल्टीपर्पज़, बोथ वॉशिंग मशीन और फ्रिज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सो आई थिंक वी विल टेक दिस वन, बिकॉज इसमें बोथ स्टैंड एंड व्हील्स दोनों है, तो यू कैन यूज़ एज बोथ।